फ्रेंड, ये मेरा छोटी सी कॉलोनी है बजीज का। तो इसमें अभी सब मीटिंग मूड में है। कुछ हंडिया में भी चिक्स भी आ गए, कुछ अंडा भी है। मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ चिक्स भी आया है और सारे बजीज पूरी हेल्दी एंड फिट भी है। ये अभी अंडा ले करने वाला है ये वाला। तो मैं आपको बजीज का चिक्स दिखाता हूँ जो मेरे पास निकला है अभी। तो इसमें मेरा बजीज का कुछ चिक्स निकला है, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये 4 चिक्स निकला है, इसमें 2 रेड आई का भी है और इधर भी चिक्स निकला है। ये देखिए, ये इसमें 4 चिक्स दिख रहा है, एक अंडा भी है। मादी बैठा हुआ है। अभी जितने भी बजीज है मेरे पास सब मीटिंग मूड में आ गए। अभी 10 से 15 दिन के अंदर सब हंडियों में अंडे दिखने को मिल जाएंगे मुझे। अभी 2 पेयर ने अंडे से बच्चा भी निकाल लिया। और ये मेरा जेब्रा फिंच का सेटअप है। तो ये अभी मैं 10 से 12 रोज ही हुआ मैंने इनको बैठाया। अभी तो कुछ प्रोग्रेस नहीं आया, जैसे प्रोग्रेस आएगा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। सब मैंने मीटिंग करते हुए देखा इनको, तो बहुत जल्दी इसमें भी मुझे रिजल्ट दिखने को मिलेगा। और इधर भी एक जोड़ा फिंचेस है, इसका भी चिक्स भी निकला है और चिक्स भी बहुत बड़ा भी हो गया। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखिए। इसमें 3 चिक्स है, इसमें 3 चिक्स है और तीनों ही वाइट में आया है। और ये मेरा एल्बिनो का पेयर है। अभी अंडे शायद ले करने वाला है, मादिया में इंडिया में जाना आना चालू कर दिया। और ये मेरा 2 पेयर का चिक्स है ये पूरी। ये मेरा 2 पेयर कोकाटेल का चिक्स है ये। और अभी भी कुछ चिक्स है हंडिया में, कुछ बाहर भी निकल आए। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। ये देखिए, इसका कभी चिक्स निकल आया है। मैं 4 चिक्स निकाला है इसने इस बार। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए फ्रेंड, इसमें 4 चिक्स निकाला है अभी। 10 से 12 रोज हो रहा है। और इधर भी चिक्स निकला है। ये देखिए, एक पाल निकला है और 2 ब्लैक का निकला है चिक्स। इधर भी एक पेयर कोकाटेल है मेरा और इसका भी चिक्स आया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेल अंदर बैठा हुआ है और इधर भी 4 चिक्स है, 3 दूसरे एक रहा। ये इसमें भी 4 चिक्स है और इधर भी चिक्स है। इधर भी 2 पाल है, ये एक रहा, एक ऊपर बैठा है और एक येलो का निकला है रेड आई में। रूटिनो निकला है एक। और इधर भी अभी चिक्स हैच हुआ है। अभी तो शायद देखने भी नहीं देगा ये बहुत ही वो एग्रेसिव है, ये काटने के लिए आता है। तो मैं इसको नहीं दिखा पाऊँगा आप लोगों को। इसका भी 3 चिक्स निकला है, मैंने देखा था परसों, तो मैं इसको डिस्टर्ब नहीं करूँगा। और एक पेयर इधर भी है। अभी ये वाला तो एडल्ट हो गए, लेकिन ये मेल है, अभी भी ये बच्चा है। अभी इसके लिए
इसके लिए एक फीमेल मेल लाऊंगा मैं, और इसका मैं बाद में देखता हूँ क्या कर सकते हैं इसका। ये मेल है एक। ये मेरा जावा का चिक्स है, अभी मोल्टिंग में है, एडल्ट होने ही वाला है। और ये जावा का सेटअप है पूरी मेरा। अभी इसमें चिक्स है, अभी इसमें 5 चिक्स है, अभी मैंने निकाला नहीं इनको। और इस हंडिया में भी है चिक्स, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, एक चिक्स शायद एक्सपायर हो गए, मुझे वो निकालना पड़ेगा। ये एक जावा का चिक्स था, ये एक्सपायर हुआ, कैसे हुआ मुझे पता नहीं चला। बड़ा होके ये कैसे एक्सपायर हो गई है। आज के लिए वीडियो इतना ही है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं कोशिश करूँगा रोज़ एक दिन छोड़ के या 2 दिन छोड़ के आप लोगों को वीडियो देने के लिए।